सबसे पहले तो आज 29 मार्च 2020 को कोरोना वायरस से पीड़ित 1,30,000 लोग ठीक हो चुके हैं। इसके लिए मैं उन सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहता हूँ जिन्होंने इसको कर दिखाने में दिन रात एक कर दिया। उन सभी डॉक्टर्स और नर्सेस को बहुत बहुत शुक्रिया। तो अब हम चलते हैं कुछ कमाल के बहुत ही रोचक फैक्ट्स की तरफ। तो ये सुंदर सी तस्वीर देखिए जिसमें आपको कैनाल्स दिख रही है। तो ये शहर है नीदरलैंड में जिसका नाम है गाइथ्रॉन। इस शहर की खास बात यह है कि इसमें कोई रोड्स नहीं है और ये जो कैनाल्स आप देख रहे हैं इसमें ही नाव चलती है और उसी से लोग एक जगह से दूसरी जगह पर जाते हैं। मतलब जैसे किसी को अपने घर से बाजार जाना है तो वो अपनी खुद की नाव लेके आएगा और इस कैनाल के थ्रू मार्केट जाएगा। कितना कमाल का एक्सपीरियंस रहता होगा ये। एक तरफ हम बाइक कार के प्रदूषण से परेशान हैं और दूसरी तरफ ये लोग मज़े से एकदम ताज़ी ऑक्सीजन में यहाँ से वहाँ जाते होंगे। तो अब अगले फैक्ट की तरफ कदम बढ़ाते हैं। तो चाइना में एक डैम का नाम है थ्री जॉर्जेस डैम सॉर। तो ये डैम इतना बड़ा है जिसकी वजह से अर्थ के घूमने की स्पीड स्लो हो गई है। जी हाँ, आपको ये सुन के हैरानी हो रही होगी पर वैज्ञानिकों के अनुसार ये ट्रुथ है। मतलब ह्यूमन के द्वारा बनाई चीज से अर्थ कैसे स्लो हो सकती है, पर इसको वो लोग प्रूफ कर पाए हैं। तो उनके अनुसार इस डैम के बनने के बाद अर्थ की स्पीड 0.06 माइक्रोसेकंड स्लो हुई है जो कि इसी डैम की वजह से हुई है। तो अब चलते हैं अगले फैक्ट की ओर। ये फैक्ट आपको हैरान कर देगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि दिन में आप कितनी बार छींकते हो तो किसी का आंसर होगा 1 बार, किसी का होगा 2 बार, कोई 5 बार तो कोई 10 बार। तो और कोई ये भी हो सकता है कि 1 भी बार नहीं। तो अब मैं आपको छींकने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बताने जा रहा हूँ। ये रिकॉर्ड है एक ब्रिटिश वुमेन के नाम पर जिसका नाम है डोना। इनको छींक आना शुरू हुई थी 13 जनवरी सन 1981 को और ये छींक रुकी है जाके 997 दिन बाद, मतलब 997 दिन बाद, यानी 16 सितंबर 1983 को। और ऐसा बताया जाता है कि ये 10 लाख से ज़्यादा बार छींकी हैं शुरुआत के 365 दिन में ही। ये फैक्ट तो सुपर डुपर था। अब 1 लाइक तो बनता है। तो अब चलते हैं अपने आखिरी फैक्ट की तरफ। पीकॉक का नाम तो आपने सबने सुना ही होगा, पर क्या आपको पता है कि पीकॉक सिर्फ मेल को बोलते हैं और इनमें फीमेल्स को पी हैन बोलते हैं और बच्चों को पी चिक बोलते हैं और इनके संपूर्ण जाति को, मतलब पूरा सबको मिला के पी फाउल बोलते हैं। वाह, क्या बात पता चली है। तो ऐसी ही बात आगे और पता चलती रहे तो इसके लिए अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर टच या क्लिक करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।